तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम सुनील सिंह। आज मैं आपके लिए फिर से एक नया वीडियो लेके आया हूँ। दोस्तों आज हम आपको दिखाने वाले हैं अपना जो नया हमारा कैबिनेट है डुअल फ्रंट का। आप देख सकते हैं इसमें हमने पुराने स्पीकर ऑडियो टून 18 बाउन का लगाया है। ये हमारा मॉन्स्टर टॉप है जिसमें डबल एचएफ और 2 स्पीकर 500 वाट के लगे हुए हैं। दोस्तों अगर प्राइस की बात किया जाए तो ये वाला बेस अगर आप लेना चाहें तो इसका प्राइस पड़ेगा 26,000 रुपये। इस स्टॉक का खाली डब्बा का रेट है आपका 18,500 रुपये। कंप्लीट आप जिस ब्रांड के स्पीकर लगवाने चाहेंगे उसके हिसाब से इसका प्राइस आ जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको इसका साउंड चेक सुनाता हूँ। एक छोटा सा साउंड टेस्ट प्रस्तुत करने वाले हैं। कृपया जो भी दिल से कमजोर है वो हमारे डीजे से दूर हो जाए। काउंटडाउन स्टार्ट नाउ। 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1। अब हम बारी बारी से हर एक फ्रीक्वेंसी चेक करने वाले हैं। फील द ट्रेबल। Treble test completed. Now feel the bass. Bass test completed. Now feel the vocal. बेटा, जंगल में कितना भी शेर पैदा हो जाए, लेकिन जंगल का राजा केवल एक असली शेर ही होता है। तुम्हारे जैसे बहुत डीजे आए और गए, लेकिन हमसे मुकाबला करना वैसा ही है जैसा जंगल में असली शेर से पंगा लेना। ऑल टेस्टिंग कंप्लीटेड। नाउ फील द बीट। सत्यम रॉक चपला। सत्यम रॉक चपला।